वेट कॉफ और ड्राई कॉफ दोनों सेम लगते हैं, पर ट्रीटमेंट बिल्कुल डिफरेंट होता है। वेट कॉफ, जब आपको फ्लेग्म या मूचस निकालता है, ये यूजुअली इन्फेक्शन, कोल्ड या पोल्यूशन की वजह से होता है। इसमें ज्यादा पानी पियो, स्टीम लो और एक्सपेक्टोरेंट सिरप्स हेल्प करते हैं। ड्राई कॉफ, सन बिल्कुल मूचस नहीं, बस सूखापन और कांस्टेंट इरिटेशन। ये मोस्टली एलर्जी, वायरल या डस्ट से होता है। इसमें सूदिंग सिरप्स, वार्म वाटर, हनी और एलर्जी कंट्रोल जरूरी। तो सिंपल रूल, वेट कॉफ, म्यूकस लूसन करो, ड्राई कॉफ, इरिटेशन सूद करो। कंफ्यूज मत हो, सही ट्रीटमेंट चूज करो। ऐसे हेल्थ टिप्स के लिए फॉलो करो हेल्थी गुरुजी।